Hold up. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. A few moments later. Hold up. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. एंड आपने कभी सोचा है कि मूवीज में इतनी परफेक्ट साउंड्स कैसे आती हैं? वेल, टुडे वी हैव गॉट समवन हियर टू टेल अस ऑल अबाउट दैट. So today on board we have Mr. Karan Arjun Singh. जैसे इनका नाम फिल्मी है, वैसे ही वो एक फिल्मी बैकग्राउंड से भी आते हैं. Mr. Singh is a Foley artist who has worked in over 2,500 films in a career spanning nearly 40 years. So we're glad to have you on board, sir. And let's dive deep into the first question that we have for you so that you can introduce the Foley world to us. What is Foley art? और एक Foley artist करता क्या है? Foley जो है वो Foley is everyday sound effects which are added to films or any other media in post production to enhance the audio quality. That sounds amazing. So sir, do you think there are any qualifications या degree जो आपको as a Foley artist gives you an edge over all the others in this industry? Okay, Foley artist के लिए as an education इतनी जरूरी तब नहीं थी जब मैंने शुरू किया था. मतलब मैंने तो I started my career at the age of 12. I was a kid then, so I started assisting, like an apprentice to the Foley artists, giving them props, what is required to create these sound effects. So I started on that way in a very low, age. So because it takes a lot of time to learn also, it's not like you will do a course and you will be trained and qualified in an institute. There is no Foley institute to teach you proper Foley. Yeah, connections in the industry, but they want to get into Foley or even sound in general. How should they kickstart their career in Indian cinema? In Indian cinema, of course, they have to join an sound institution, so that will also happen, once they finish their graduation. Then they have to go 3 years course for sound. And when they learn sound there, so they won't learn Foley there. They'll learn the entire soundcraft, So when they come out from there, they are a trained sound engineer, a production mixer, a trackling sound editor, you can say it, or a sound designer. So that depends on the student now, if they want to come up as a Foley artist. So they'll have to assist a Foley artist, of course. They have to do an internship with a trained artist. Then they can come in. Yeah. So if someone asks me how much time it will take, me to be an artist, I would say 5 years or maybe even more. That all depends. If you are so passionate about the sound, creating sounds from different props, so you have to get involved thoroughly in that. It's a everyday learning process. It's not even if I'm a trained artist, I'm still learning. If I get a new visual, again I'll have to think, okay, this is something new which I have not done before this. So how will I do it? So and then I'll come with a solution, of course. That way. So sir, presently, in your span of career, did you ever face any financial blockages उस period में until now? No, not at all. I didn't because I am one of the best, so I can do any kind of film you give me, and in a stipulated time, and I'll do my best. So I didn't, but of course the new guys who are willing to come or already come, they are struggling, they are
financially, like they have to work for very low amount because they've not established, so they want to establish themselves. So yeah, they face all that. मुझे तो इतनी दिक्कत नहीं आई कभी. So sir, So sir, now that you've introduced us to the world of Foley, आप एक छोटा सा हमें लाइव डेमोन्स्ट्रेशन दिखा सकते हैं साउंड इफेक्ट का जो आपने क्रिएट किया है प्रॉप्स के साथ? हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं. that would be amazing. अभी वो प्रॉपर्टीज क्या होती है, प्रॉपर्टीज हम लोग कैसे कलेक्ट करते हैं. हम लोग जहां भी जाता है, जो भी फोली आर्टिस्ट है, उसको कुछ चीज अगर सुनाई देगी ना, तो वो देखेगा जरूर, अच्छा ये साउंड है, तो ये कैसे आ रहा है. बाद में जब देखता है कुछ और ही है, हो सकता है कुछ ही और चीज के लिए काम आता है. अभी जैसे एक साउंड डिजाइनर, तो उनका ये एक वॉशिंग मशीन का स्विच है ऑटोमेटिक, जो खराब हो गया था, तो उन्होंने ला के दिया था. वो उनकी फिल्म में वो यूज करना था, क्योंकि उसमें कुछ एक मशीन का साउंड था, तो फिर वो इससे क्रिएट किया था हमने ये. कैन यू हियर दैट? Yeah. तो बट ये And चीज this कोई और है, purpose? बट ये इस्तेमाल किसी और चीज में होती है, तो ये सब किस प्रॉप किसके लिए इस्तेमाल हुई थी फिल्म में? ये डॉल है एक. मैंने यूज किया है. एक हॉरर फिल्म आई थी मलयालम, तेलुगु, तमिल में. उस फिल्म का टाइटल मिसिंग. उसमें बहुत सारे खिलौने थे. तो और एक और फिल्म आई थी जिसमें एक ही एक्टर है, वो उसको काफी सारे अवार्ड मिले. रसूल बुकुटी साहब उसके साउंड डिजाइनर थे. उसमें एक डॉल है जो वो घूम रही है, तो उसके लिए हमने ये यूज किया है. डांसिंग, वो जो चाबी देने के बाद में वो कट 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 एक मशीन का साउंड आता है ना, उसके लिए हमने ये यूज किया. मतलब वो ऐड किया है. फिर ओरिजिनल डॉल भी थी, तो थोड़ा इनहांस करने के लिए, क्योंकि हॉरर है तो थोड़ा ज्यादा साउंड आना चाहिए, अच्छा साउंड आना चाहिए, तो होता है. फिर कई बार भी ये बच्चे का ये राइटर है, बट कई बार हम लोग इसको घोड़े गाड़ी में यूज कर लेते हैं, तो ये वुडन है तो उसमें नहीं आता है. वैसे ये घुंघरू की एक वो है, तो जब भी घुंघरूज आते हैं तो उसमें हम लोग ये घुंघरू यूज करते हैं. और अभी जैसे लैच है, लैच जब भी खराब होता है घर का, तो हम लोग फेंकते नहीं है, रद्दी वाले को देते नहीं है, क्योंकि ये हम लोग को गन्स की साउंड में काम आता है. लोडिंग वोडिंग पकड़ना. ये डोर लैचेस है, तो इसको गन को हैंडलिंग, पकड़ना, छोड़ना, गिरना, उसके लिए ये डोर लैचेस काफी काम आते हैं. क्योंकि रियल गन आती है, हम लोग मंगाते हैं, लेकिन उसको गिरा नहीं सकते आप, और कुछ फिल्मों में नहीं भी आती, तो हम लोग यूज करते हैं. अब ये जैसे ये कार का एसी है खराब हुआ, उसका आगे का जो पार्ट होता है, अब इसमें स्क्रीचेस बहुत अच्छे आते हैं. इसको जब मैं टेबल पे रखूंगा, आपको दिखेगा कि नहीं पता नहीं, आई डोंट नो. हाँ ये है. तो इसको जैसे मूव करोगे Yes, you can hear it. ये जो कार क्रैश वगैरह होता है और गाड़ी स्लाइड होके जा रही है, तब भी हम लोग इसको बोनट के ऊपर रख के जब स्क्रीच करते हैं, तो ये बहुत लाउड स्क्रीचिंग माइक के आगे आपको सुनाई देगी. तो ये इतना छोटा है, और उसको हम लोग पिक्चर गाड़ी के स्पीड और रिदम के हिसाब से हम लोग मैनिपुलेट कर सकते हैं, तो उसके लिए वो प्रॉप यूज होता है. और जैसे ये एक्सरसाइज की मशीन है, जो ऐसे पुल करके जो करते हैं ना पैर से, तो अभी ये हम लोग ने रखा हुआ है, लेकिन इसको हम लोग कोई भी झूला आया, कुछ आया, उसमें हम लोग ये यूज करते हैं. इसमें क्रीक आती है, स्क्वीक्स वगैरह के लिए यूज करते हैं, और भी बहुत सी चीजें हैं. ये एक एग्जांपल है वैसा. और कभी जैसे रस्सी का साउंड है, तो रस्सी का करोगे तो इतना कुछ आता नहीं है, तो उसमें हम लोग ये कोल्हापुरी चप्पल ऐड करके करते हैं. तो तो ये जो आपने बाहुबली में देखा था, जो प्रभास लटक के नीचे आ रहा है, तो उसमें जो स्क्वीक है रस्सी का, वो इससे दिया हुआ है. तो ऐसे अलग अलग प्रॉप्स होते हैं. शूज के भी सब डिफरेंट नाम हैं हमने दिए हुए, ताकि इजीली आ जाए. क्योंकि अभी हमारे पास कम से कम 100-200 शूज पड़े हैं. अभी उसमें से अगर मैं बोलूंगा अगर वो शूज लेके आ, तो कौन सा शूज लेके आएगा वो? तो कुछ शूज हैं स्पेशल, जिसमें नाम हमने दिए हुए हैं, एक्टर्स के नाम पे है वो शूज. सिंघम है, हरमन है, कोई ये बिपाशा है, करीना है ऑफ कोर्स, और वो हुमा कुरैशी की सैंडल है, इश्किया वाली, डेढ़ इश्किया वाली. तो कुछ चप्पलों को भी नाम दिए हुए हैं कि वो लिख क्या, तो फिर वो एक्टर्स के लिए हम यूज करते हैं वैसा. That's amazing. I could actually imagine the sounds in my head for a movie.
And Yeah. it's so funny. The same sound can be used in such different ways. Matlab, the one you showed for doll, matlab, it can be used Yeah. in a horror film. It can be used in a completely different genre again. Different. Of course. Any equipment, any machine, it can be used. It can even be used if a guy is opening a तिजोरी, वो जो खोलते हैं ना Yes. नंबर से, नंबर मिक्स, उसके लिए भी यूज कर We सकते हैं. have डिफरेंट to be used मल्टीपर्पज. in that way also. सो ये फोली आर्टिस्ट को पता होना चाहिए एक प्रॉप से क्या क्या साउंड आ रहा है, वो उसके दिमाग में होता है कि, तो फिर वो विजुअल जब देखता है ना, तो उसको लगता है चाहिए तो ये इस प्रॉप से आ सकता है, वो भी श्योर नहीं होता, क्योंकि 2-3 ऑप्शन हमारे पास होते ही. तो फिर पीछे जो फोली इंजीनियर है वो डिसाइड करता है, या फोली से या साउंड डिजाइनर बैठा है, या साउंड एडिटर अगर बैठा है सुपरवाइज करने, तो फिर वो वहां माइक के से प्रोसेस होने के बाद वो उधर और अच्छा सुनाई दे रहा है या खराब सुनाई दे रहा है, वो हमको गाइड करता है. तो उसके अकॉर्डिंगली हम लोग मैनिपुलेट करके वो करते हैं. Wow. So, sir, now we're going to have the rapid fire round. हम आपसे एक एक सवाल पूछेंगे और आपको एक लाइन या एक आंसर, एक वर्ड में जवाब देना होगा. All मैं right? कोशिश करूंगा. Yes. कोशिश करूंगा. Never played this game though, but yeah. All I right. can. All right. So are you ready? Yeah, I am. Okay. So the first question: the wackiest sound you've ever made. Wackiest sound. The footsteps of Dangal wrestling. दंगल हाँ. फिल्म में एक जो रेसलिंग है क्लाइमैक्स में, जो वो लोग लड़ रहे हैं, तो उसमें आपने अगर फिल्म देखी है तो बहुत स्क्वीक्स सुनाई दे रहे हैं उनके पैरों के. तो वो क्रिएट करने के लिए बहुत मेहनत लगी थी, हालत खराब हो गई थी. तो कैसे किया था, वो किया था, उसके पीछे एक कहानी है. बट ये रैपिड फायर है तो ऑफ कोर्स दंगल फुटस्टेप्स, रेसलिंग Okay. फुटस्टेप्स, उसकी स्क्वीक्स. या All right. So one movie with brilliant sound effects that you would recommend to anyone interested in Foley. क्रिश 3. आई थिंक मेरी करियर में इतने ज्यादा साउंड इफेक्ट्स मैंने किसी फिल्म में नहीं दिए. Oh. Thanks to Belon Fonseca, he's a good friend. He was the sound designer on that. Amazing sound effects that film has, and all type of sound effects, you know. मतलब वो फिल्म अगर आपके पास में है और उसकी लाइब्रेरी आपके पास में है, तो आप कोई भी फिल्म कर सकते हो. इतने सारा एक्शन हमने उसमें किया है पॉलिस में, और बहुत अच्छा काम हुआ था उसका. Wow, interesting. So time it takes to complete one project. वन प्रोजेक्ट, सी इट ऑल डिपेंड्स. आजकल तो फिल्में छोटी भी बन रही है. कुछ फिल्में आती हैं जो 1.25 घंटे की है, 1.5 घंटे की भी है, कुछ 2.5 घंटे की है. बट ऑन एन एवरेज 10 से 30 दिन आप लगा लो. कुछ फिल्में 15 दिन में हो जाती है, कोई 20 में हो जाती है, कोई 1 महीना भी लग जाता है. 1 महीना मतलब वो कंटिन्यू 1 महीना नहीं होता है, वो 1 महीने में मतलब 6-8 घंटे एवरीडे काम कर रहे हैं उस फिल्म पे, तो उतना टाइम लगता है. Okay, next question. A prop you used for the sound effects which no one would have expected you to use. No one would have expected me to use. अगर मैं बोलूंगा तो ले लेते हैं उसका जो, ऑफ कोर्स उसका जो सरफेस था, वो सरफेस मैंने अपने हिसाब से क्रिएट किया था. अब ये रैपिड फायर यूज है, बिकॉज़ उसको प्रॉप को एक्सप्लेन करने को टाइम लगेगा. रैपिड फायर में दंगल का जो हमने फाइटिंग सरफेस था वो बनाया था, तो उसमें मैंने क्या किया, क्योंकि उनका जो ओरिजिनल आया था वो बहुत बड़ा था, जो एक्चुअल ओलंपिक स्टेडियम में जो लगता है ना पूरा रेसलिंग के लिए, जो ऊपर पोडियम जो उनका होता है रेसलिंग का, उसके ऊपर वो ओरिजिनल भी हमने मंगाया था, उसके ऊपर भी किया था. लेकिन बाद में जब स्क्वीक्स स्पेशली करने थे सिर्फ, तो वो उसको बिछा के नहीं हो रहा था, तो फिर कैसे करेंगे. तो मैंने उनके जो फोम थे, हार्ड फोम होता है, लेयर्स होते हैं, वो फोम के ऊपर मैंने बोला, मैंने एक मेरा सोफा वाला है, उससे ये जो निलोनियम होता है जो फ्लोरिंग पे चिपकाते हैं ना टाइल्स के ऊपर, वो मैंने वो फोम के ऊपर चिपका दिया था दोनों तरफ से, तो वो एकदम हार्ड हो गया था. उसके ऊपर पानी छिड़कते हैं, पानी छिड़क के अगर आप कोई भी स्पोर्ट्स शूज से या रेसलिंग शूज से, आपका जिसमें रबर हो अच्छा, और आप अपना पैर रब करोगे तो स्क्वीक आएगी, और अच्छी स्क्वीक्स आएगी. तो वो हमने वहां पे चीट करके वो प्रॉप वहां पे बनाया था. तो दैट प्रॉप was made by me, my brain, and you know, it worked wonders. Like, you see the film, it's amazing. Yeah. Next question. A crucial tip for anyone trying to create a sound effect for their film. One more thing I'll add to that, the earlier question. One more thing, I did a film called Heather. Heather में एक लकड़े का ब्रिज था, बैम्बू का.
क्लाइमैक्स में आप देखिए वो लोग क्रॉस करते हैं इंडिया और उसका बॉर्डर है मेरे ख्याल, जो भी जापान का या रशिया का किसका बॉर्डर है वो, जब जापानीज वो बॉर्डर है, रूस सम बॉर्डर इज आई डोंट नो। तो वो जो लकड़े का पूरा पिच था, वो ब्रिज का जो प्रॉप है वो क्रिएट करना था। अब वो इतना बड़ा ब्रिज उन्होंने कहा कि हमारे पास में है, लेकिन आप स्टूडियो में लगाओगे कैसे बनाओगे उसको। तो उसमें मैंने फिर वो ब्रिज मैंने बनवाया था। मैंने उनको बोला आप एक चारपाई लीजिए, चारपाई लेके, चारपाई के 4 पाए तो होते ही हैं, उसके बीच में जो स्पेस है उस स्पेस में वो ब्रिज को छोटा करके हैंग कर दीजिए, एज इन जस्ट इतना नीचे, चारपाई की हाइट एटलीस्ट 1.5 फीट होगी, तो उसके 6 इंच नीचे आप उसको हैंग कर दीजिए। तो उसके ऊपर वो पूरा ब्रिज चारपाई पे हैंग किया गया था। तो हम लोग उसके ऊपर पूरा चल के फुटस्टेप्स वगैरह दे रहे, ताकि वो स्टूडियो में आया भी, ब्रिज का साउंड भी आया एक्चुअल ब्रिज का, और बहुत अच्छा हुआ था वो। तो हाँ, कभी कभी आपको ऐसा दिमाग लगा के वो प्रॉप फिर इम्पोर्टेंट हो गया, अलग हो गया, डिफरेंट हो गया, यू नो। So, sir, for next question, any tip that you would like to give someone trying to create a sound effect for their film? टिप तो अभी उसको कौन सा साउंड इफेक्ट क्रिएट करना है, तब तो मैं उसको टिप दूं कि ये तो कैसे करेगा। बट एक्चुअली तो साउंड इफेक्ट्स तो जो एक्चुअल प्रॉप है उससे ही क्रिएट होगा, जो प्रॉप आप कर रहे हो। लेकिन अगर कुछ ऐसा है जो आपके पास उस वक्त स्टूडियो में नहीं है, तो फिर आपको अपने इर्द गिर्द में देखना है कि क्या अवेलेबिलिटी है और किससे आप कर सकते हो, वैसा। और एक टिप, जैसे एक्शन अगर कुछ करना है, अगर आप बोल रहे हो तो एक्शन सीक्वेंस है जिसमें बहुत सारा स्टैबिंग है और पूरा खून पेट फट के बाहर जा रहा है, हथेलियां गिर रही हैं, अगर ऐसा कुछ कर रहा है तो उसको एक बड़ा सा 1-2 वाटरमेलन लाना है और एक अच्छी चाकू लेनी है, और उससे वो स्टैब वो वाटरमेलन में कर सकता है। एक बार एक पीस उसका निकाल देगा तो उसके अंदर पूरा जूस, उसका पूरा वो ब्लड की तरह ही उसका साउंड आता है। वो हाथ से भी करेगा और उसपे घुमाएगा चाकू ना, तो वो साउंड इफेक्ट कटिंग वटिंग का वो उससे कर सकता है। What's that one pinch me moment? ऐसा कोई मोमेंट आपके करियर में it was like a dream come true for you? ड्रीम कम थ्रू, हाँ ऐसा मोमेंट तो मुझे, ऐसे कोई फिल्म आपको बड़ी मिल जाए तो वो उसको ड्रीम कम थ्रू बोलेंगे। कोई ऐसी फिल्म जो आप करना चाहते हैं और आपको मिल जाए। हाँ? जैसे आपने कभी किसी सेलिब्रिटी के लिए काम किया हो and it was like ये मेरी ड्रीम मेरे हीरो थे और समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट। हाँ, लेकिन सेलिब्रिटीज मेरे को कभी इतने एक्साइट किए नहीं, क्योंकि मैं जो है ना बीआर फिल्म्स में पैदा हुआ हूँ। आई डोंट नो आप लोग जानते हैं कि नहीं, बीआर चोपड़ा साहब, उनका बंगला था, उनके 2 बड़े। तो मैं तो जब ब्रश करता था सुबह तो कोई ना कोई सेलिब्रिटी आता रहता था स्टूडियो में। तो हम लोग को सेलिब्रिटी कभी एक्साइट करते ही नहीं थे, मुझे नहीं करते थे, सॉरी, क्योंकि मैंने बचपन से बहुत देखे। और फिर मैं एडीआर इंजीनियर रहा हूँ स्टूडियो के लिए, तो काफी आर्टिस्ट के साथ मैंने काम किया है जिन उनको रिकॉर्ड किया है। तो वो कभी ऐसा मेरे को इतना, वो मेरा कोई ड्रीम है नहीं उनसे मिलना और कुछ करना। आपने मेंशन कि आपने क्रिश 3 में सबसे ज्यादा साउंड इफेक्ट्स क्रिएट किए थे, सो हाउ मेनी साउंड इफेक्ट्स अप्रॉक्सीमेटली आपने क्रिएट किए होंगे? उसमें कम से कम 10 से 15,000 साउंड इफेक्ट्स होंगे मिनिमम। वो तो अभी एक क्लिप अगर गिनेंगे तो पता नहीं और ज्यादा होंगे, मैं तो ऐसे ही एक गेस कर रहा हूँ। Wow, I actually thought you would say Bahubali, but this is a surprising turn altogether. Bahubali, I'll just put some लाइट ऑन बाहुबली ऑल्सो। बाहुबली में बहुत सारे फोली आर्टिस्ट यूज किए गए थे। जैसे फर्स्ट पार्ट में उन्होंने बेल्जियम में जाके फोली किया था, फिर बाद में काफी सारे इंडियन साउंड्स होते हैं वो वहां पे नहीं कर पाए, या वहां पे प्रॉपर्टीज जो यहाँ से वहां नहीं ले, तो उसका फिर हमने एडिशनल फोली पूरा किया था। वो एडिशनल फोली पूरा पिक्चर का फोली ही था, पूरा ही सब हमसे काफी कराया। फिर सेकंड पार्ट में हम लोगों को पहले से ही बुलाया गया था, तो उसमें भी मैं सेकंड पार्ट में नहीं जा पाया। मेरा लड़का गया था यहाँ से, शंकर सिंह उसका नाम है वो, और वहां कनाडा से फोली आर्टिस्ट आया था टिम करके। तो वो यूनिट्स में काम हो रहा था, क्योंकि बहुत बड़ी फिल्म है, इतने ज्यादा काम है, तो शिफ्ट्स में काम हो रहा था। तो मॉर्निंग शिफ्ट में वो टिम काम करता था, आफ्टरनून शिफ्ट में मेरा लड़का काम करता था। तो ऐसे दोनों ने किया हुआ है। Wow, that's amazing. So, sir, this ends the rapid fire and this ends the interview as well. Thank you so much for my pleasure.